कभी सोचा है हमें छींक क्यों आती है और जब छींक आती है तो उसे रोकना इतना मुश्किल क्यों होता है। स्नीजिंग यानी छींक हमारे बॉडी का एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म है। जब डस्ट, पोलन और इरिटेंट नाक के अंदर जाता है तो नोज की नर्व्स ब्रेन को सिग्नल भेजती है। ब्रेन तुरंत चेस्ट, थ्रोट और फेस के मसल को कोऑर्डिनेट करता है। पहले हम गहरी सांस लेते हैं, फिर प्रेशर बिल्ड होता है और एकदम से हवा बहुत तेज स्पीड से नाक और मुंह के थ्रू बाहर निकलती है। इससे इरिटेंट्स भी बाहर निकल जाते हैं। कभी कभी एलर्जी, वायरल इन्फेक्शन या ब्रेथ स्मेल देखने से भी कुछ लोगों को स्नीज आ सकती है। इसे फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स कहते हैं। तो अगली बार जब छींक आए तो समझ लेना तुम्हारी बॉडी अपनी क्लीनिंग सिस्टम को एक्टिवेट करके नाक को प्रोटेक्ट कर रही है।